अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग ने पढ़ना है वॉवल्स। हम सब जानते हैं कि वॉवल्स जो हैं वो 5 होते हैं। ए ई आई ओ यू। अब इसमें से कुछ होते हैं शॉर्ट वॉवल्स, कुछ होते हैं लॉन्ग वॉवल्स। ये मीन्स के वॉवल्स तो यही रहते हैं, लेकिन इनकी जो साउंड होती है वो शॉर्ट वॉवल्स में चेंज होती है और लॉन्ग वॉवल्स में चेंज होती है। अब हमने सबसे पहले देखना है शॉर्ट वॉवल साउंड। ओके, यानी कि हमारा जो ये ए ई आई ओ यू है, इनको हमने अपने वर्ड्स में डाल के उनकी साउंड प्रोनाउंस करनी है। अब सबसे पहले हमारे पास आता है ए, तो ए को डाल के देखते हैं सी ए टी, कैट। सी ए टी, कैट। अब अगला है हमारे पास ई, तो ई को डाल के देखते हैं एच ई एन, हैन। अगला है हमारे पास आई। जी, तो अगला है हमारे पास हैन। हैन के साथ हमने दोबारा दूसरा लगाना है जी आई। अब बारी है आई की, तो आई के साथ जो हमारा लगेगा वो है पिन, पी आई एन, पिन। उसके बाद है जी ओ, ओ। अब बारी है ओ की, तो ओ को हमने अपने वर्ड में डालना है हॉट, एच ओ टी, हॉट। और यू को भी आप लोग डाल लें सी यू टी, कट। अब सी ए टी, कैट, हैन, पिन, हॉट, कट। अब देखें ए ई आई ओ यू। अब ये हमारे जो हैं ये इस्तेमाल हुए हैं शॉर्ट वॉवल्स में। ये जो हमारी वॉवल्स हैं ये हैं शॉर्ट वॉवल्स। आपने इनको यहाँ पे अंडरलाइन कर लेना है, ठीक है जी। ये हो गए हमारे शॉर्ट वॉवल्स। शॉर्ट वॉवल्स हमेशा जो है वो जो साउंड निकालते हैं वो मतलब थोड़ा होता है, जैसे आ, ई, आई, आ, यू। ओके, यानी कि इस पे हमें जोर नहीं देना पड़ता। ये आवाज़ जो है ये इनकी बहुत ही थोड़ी होती है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं जी लॉन्ग वॉवल्स पे। लॉन्ग वॉवल्स जो हैं वो हैं हमारे ए आई डबल ई आई ई ओ ए यू ई। मीन्स के जो भी हमारे पास वर्ड होगा उसमें ए और आई बिल्कुल साथ लगेंगे तो ये प्रोनाउंस करेंगे। अब ये कैसे प्रोनाउंस होगा, ए ई आई ओ यू, यानी कि ये लॉन्ग वॉवल्स हैं। इनकी ज़रा आवाज़ हमें बनाते हुए थोड़ा सा खींचना पड़ता है। अब जैसे बारी आ गई हमारी ए और आई की। अब ए और आई में हम साथ लगाते हैं, जैसे है हमारे पास आर ए आई एन, रेन। देखा आपने, रेन। अब ये ए जो है ये ज़रा बिल्कुल इसकी जो आवाज़ है वो ज़्यादा हो गई है, रेन। इसको हमने खींचा है। क्यों खींचा है, क्योंकि ए और आई दोनों जो है वो साथ हैं, तो ये लॉन्ग वॉवल्स में पढ़ा जाएगा। ओके, अब अगला आता है हमारे पास पेन, पी ए आई एन, पेन। ओके, फिर है ट्रेल, ट्रेल। ए और आई साथ। ओके, अब बारी आती है डबल ई की, यानी कि ऐसा वर्ड जिसमें डबल ई दोनों दोनों डबल ई आए। ओके, अब हमारे पास पहला है एस डबल ई, सी। दूसरा है हमारे पास टी आर डबल ई, ट्री। और फिर है हमारे पास बी डबल ई, बी। ओके, अब अगला है हमारे पास आई और ई। ओके, आई और ई, टी आई ई, टाई, टाई। ओके, अगला है पी आई ई, पाई। फिर है एल आई ई, लाई। फिर है ओ, ओ, बी ओ ए टी, बॉट। सी ओ ए टी, कोट। फिर है जी ओ ए टी, गॉट। अगला लफ्ज़ है हमारे पास यू ई। मीन्स के यू ई को हमने साथ एक ही वर्ड में लगाना है,
GLUE glue, BLUE blue। फिर है हमारे पास SHOE शू। ओके, ये हो गया जी हमारे पास लॉन्ग वॉवल्स। शॉर्ट वॉवल्स में हमेशा हमने लफ्ज़ को खींचना नहीं होता, क्योंकि लफ्ज़ जो है हमारे पास एक होता है, AEIOU। लॉन्ग वॉवल्स में हमेशा हमारे पास दो जो हमारे पास अल्फ़ाबेट हैं वो साथ होते हैं, दो वॉवल साथ होते हैं हमारे, तो हमने उसकी आवाज़ को ज़रा खींच के बड़ा करके पढ़ना होता है। तो जब भी आपको इस तरह की आवाज़ निकालनी पड़े, गॉट, बॉट, कॉट, तो आप समझ जाएं कि ये लॉन्ग वॉवल्स हैं। और हैन, कैट, पुट, कट, ये जो बिल्कुल छोटी जो आवाज़ है वो होती है हमारी शॉर्ट वॉवल्स की। ओके, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और मज़ीद वीडियोज़ के लिए तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।